देखो आज दूसरे हॉस्पिटल में लेके हम दवाइया कराई लिए। अरे ससुर डॉक्टर करे तो हम कराई काहे नहीं। कहाँ गए ये शुरू कर दियो शुरू। कहाँ गए ये तो उड़े लागत तो यार उतरो। कहाँ गया पप्पा? ए तो ऊपर आ चला गए हो। आखिर अंदर में चलो अंदर में चलो भैया। पागल हो गया यार। ला भैया बता फट से। खांसी वाले चाचा। ए पापा हम कहाँ लिखे लागे यार। जाओ तू अपन काम करो। कहाँ गया? अरे वो अरे चाचा अरे यार उतरो नहीं हुई नहीं हुआ यार तू नमो लिख लो नमो लिख लो। अरे यार ये तो खसिया बंद रखो हर जगह ही मार खवावा था। यार ये हम तो नहीं लिखा था उतरो यार ये हर कैसे जगह ही सर्कस खेले लागत अंदर चलो चलो चलो। इतना वो नहीं डॉक्टर हुआ। अरे यार तुम लोग यहाँ भी आ गए, वहाँ परेशान किए, यहाँ भी परेशान करोगे। अरे डॉक्टर साहब अरे डॉक्टर साहब देख लियो मेरे पापा का ये देख तो लियो अच्छे से। अरे यार तुम चला गए हो पापा। यार ये फिर से परेशान करेगा। हाँ बैठो। ये हमरा पूरा बैठ गए हैं यार। इसको वार्ड नंबर 1 में लेके चलो। चलो पापा चलो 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 डॉक्टर साहब आप आओ। कुत्ता तो नहीं हूँ। नहीं सही है। ससुर तो खाली अस्पताल बदले है डॉक्टर माई बदले है। अरे तो मैंने इतना बढ़िया फेमस कहाँ गए लेटो लेटो तो बताइए। लेटो लेटो। नहीं चली घर ही खांसी ठीक हुआ। अरे ये कहाँ उठा ले मशीन नहीं है यार। अरे भैया हीमोराइजर है यार, इसको छोड़ो यार तुम यार। कहाँ गए? अरे यार पता नहीं कहाँ भाग गए बहरवा चलो। ससुर खाली हॉस्पिटल बदलत है वही डॉक्टर हमें खांसे नहीं देता चूतिया समझत है हमें ससुर वही डॉक्टर हुआ हमारे लड़कों को हमें चूतिया समझत है। अरे यार पापा यहीं का कर खवाए बैठा हो। अरे यार ये क्या फंसाया ये कैसे फंस गया? घुसल गया तू। अरे यार इसको लेके जा यार, मैं नहीं इलाज कर पाऊंगा। ये महा कहाँ फंसाया है? देख क्या का हमारा चढ़वा तो हलाई जाता। इसको लेके जा। मैं नहीं। अरे यार तुम लोग निकलो यहाँ से यार, मैं तो तुम्हारा इलाज नहीं करवा वो अरे डॉक्टर साहब माफ कर दो कहाँ गए पप्पा? ये हमें खांसे नहीं दिया था बढ़िया से। अरे यार यहीं का कर था बैठ का अरे ससुर हम नहीं दिखाई हम नहीं चलो करा लो तो भैया हम नहीं जा रहे। अरे करा लो यार नहीं हम नहीं दिखाई करा लो हम घरे चले। नहीं करा चलो यार हम नहीं दिखाई अरे चलो यार हम नहीं दिखाई हम नहीं दिखाई हम नहीं दिखाई।